हेलो दोस्तों, मेरा नाम ध्रुव है। मैं 9th स्टैंडर्ड में पढ़ाई कर रहा हूँ। मैंने आज से ही नई चैनल शुरू की है और मैं इस चैनल में लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के बारे में जानकारियाँ दूंगा और इसलिए मुझे आप सबका सपोर्ट चाहिए। तो मेरी इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। लेट्स बिगिन द वीडियो। और इसके साथ हमें एक मैनुअल मिलता है जिसको आप पढ़ना चाहो तो पढ़ सकते हो, वरना इसके बारे में हम जानकारी वीडियो में पहले ही दे दें। इसके साथ हमें एक नॉर्मल USB चार्जर मिलता है जिससे हम ब्लूटूथ को चार्ज कर सकते हैं और एक हमें ये नेक बैंड मिलता है। इसकी क्वालिटी बहुत बढ़िया है और ये लाइट वेट है और इसका बैटरी बैकअप 6 आवर का है। इसमें 3 बटन मिलते हैं, जो एक वॉल्यूम अप डाउन और एक कंट्रोल का बटन मिलता है। इसकी ये सिर्फ 2 आवर में चार्ज हो जाता है। मैंने खुद यूज़ किया है और इसकी साउंड क्वालिटी मुझे बहुत बढ़िया लगी और इसका बास भी बहुत अच्छा है। अगर इसको आप परचेज करना चाहते हो तो हम इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। अभी ये वीडियो को एंड करते हैं और जल्दी मिलते हैं एक नई टेक्नोलॉजी के साथ। अगर मेरे ये वीडियो आपको पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।